السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. برداشت کرنا سیکھے، آج کی ہماری ملاقات کا عنوان ہے. عربی زبان میں برداشت کے لیے حلم اور صبر کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں. میں جب اس موضوع کے اوپر غور کر رہا تھا تو میں حیران ہو رہا تھا کہ اس پوری کائنات میں سب سے زیادہ برداشت اس ہستی کی ہے جو سب سے بڑی ہے، جسے اللہ رب العالمین کہا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لا احد اصبر علی اذى من اللہ يسمعه يدعى له الولد ثم هو يعافيهم ويرزقهم. الصادق المصدوق علیہ السلام کی تو باتوں میں ہی بڑی خوشبو ہوتی ہے، ایک مہک ہوتی ہے، ایک محبت ہوتی ہے، حقیقت پہ مبنی ہوتی ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ سے بڑھ کے برداشت کسی میں نہیں ہے. کیسے؟ یدعا لہ الولد، زمین اس کی ہے، آسمان اس کا ہے، کائنات اس کی ہے، تخلیق اس کی ہے، ملکیت اس کی ہے، بندے اس کے ہیں، زبان اس نے دی ہے. لوگ پھر بھی کہتے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے اللہ کا بیٹا ہے، کوئی کہہ رہا ہے اللہ نے بیٹیاں بنائی ہیں، لیکن وہ ایسا برداشت والا کہ جب صبح اٹھتے ہیں وہ ان کو عافیت بھی دے رہا ہوتا ہے اور ان کو رزق بھی دے رہا ہوتا ہے. بلکہ حقیقت تو یہ ہے، یہ کائنات اگر قائم ہے تو اللہ کی اس صفت کے ساتھ قائم ہے. ایک سیکنڈ نہیں، ایک سیکنڈ کے لاکھویں کروڑویں حصے کے لیے بھی اگر اللہ رب العزت انسانوں کے گناہوں کو برداشت نہ کریں اور ان کے اوپر صبر کا، عافیت کا، اپنی معافی کا، عفو کا، ستر پوشی کا، مغفرت کا، مہربانی کا اور فضل و کرم کا اظہار نہ کریں، تو اللہ کا قرآن کہتا ہے، وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَىٰ ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ. اگر انسانوں کی حرکات کی وجہ سے اگر اللہ انسانوں کا مؤاخذہ کرے تو انسان تو بہت بات کی بات، اس کرۂ ارضی کے اوپر کوئی جاندار چیز بھی باقی نہ بچے. کیسی برداشت ہے اس کی، کیسا صبر ہے اس کا، کیا عظمت ہے اس کی. اچھا، ہم لوگ ایک دوسرے کو اس وجہ سے بھی برداشت کر سکتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے ماضی سے پوری طرح واقف نہیں ہیں. اگر آپ کو یہ علم ہو جائے
कि ये जो बंदा गुफ्तगू कर रहा है ये कितना ख़ताकार है, तो मुमकिन है आपके दिल में एहतराम बाकी न रहे, या एहतराम कम हो जाए, या बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए, या वो नफ़रत में बदल जाए। अगर मुझे इल्म हो जाए मेरे सामने बैठे हुए सफ़ेद दाढ़ियों वाले बुज़ुर्ग, मेरे दाएं बाएं बैठे हुए मेरे नौजवान बेटे, और पर्दा में तशरीफ़ फरमा बहनें और बेटियां किस कदर ख़ताकार हैं, 24 घंटे की उनकी डायरी अगर मेरी निगाहों के सामने आ जाए, तो मुमकिन है मैं किसी के सामने बात तक करना उसकी जसारत न करूं और पसंद न करूं। ऐ अल्लाह, तेरी बर्दाश्त के क्या कहने हैं, हमारी ज़िंदगी के पल पल से वाकिफ़ है और फिर भी हमें बर्दाश्त करता है। सुबहों से शामों से, दोपहरों से रातों से, खलवत से जलवत से, बचपन से लड़कपन से, उधेड़ उम्र से बढ़ापे से, मेरी ज़िंदगी का कौन सा गुना है जो मेरे रब से मख्फी है और वो जानता नहीं है, वो सब कुछ जानकर भी बर्दाश्त करता है। इसलिए अल्लाह ताला ने जब अपनी सिफ़त हिल्म बयान की तो कुरान मजीद में ये कहा, अलीमुन हलीम, सब कुछ जानकर भी वो बर्दाश्त करता है। हमें तो फिर इसलिए भी बर्दाश्त कर लेना चाहिए कि बाज़ दफ़ा हमारे अंदर वो ताकत नहीं होती, वो गलबा नहीं होता, वो कुव्वत नहीं होती कि हम पूरी तरह से इंतकाम ले सकें। अल्लाह की अज़मत के क्या कहने हैं, वो सब ताकतों के बावजूद बर्दाश्त करता है। अल्लाह की सिफ़त हिल्म का एक और अजीम पहलू ये भी है, जिसे कुरान मजीद ने दो टोक बयान किया। शेखुल इस्लाम इमाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला का जो भी नाम मुबारक है, उस नाम के अंदर भी एक माना है, उस नाम के अंदर एक सिफत भी है, उस नाम का तकाजा भी है, और जब दो नाम इकट्ठे हो जाएं तो दो नामों के इकट्ठे होने से उसके अंदर एक तीसरा माना भी पैदा हो जाता है। अल्लाह का एक नाम गनी है कि वो बेनियाज है, अल्लाह का एक नाम हलीम है कि वो हिलम वाला है, बर्दाश्त वाला है, हौसले वाला है, और बड़े ही हौसले वाला है। और इन दोनों को जब अल्लाह के कुरान ने जमा करके बयान किया गनीयुन हलीम, तो एक तीसरा माना पैदा हो गया, उसे दुनिया में किसी की हाजत और ज़रूरत नहीं है। हम बाज़ दफ़ा इस वजह से बर्दाश्त कर जाते हैं कि बंदा तो बड़ा ख़तरनाक है, लेकिन क्या करें, मुझे उसकी ज़रूरत है, बर्दाश्त तो करना पड़ेगा ना, बॉस है ना, कुछ तो सहना ही पड़ेगा। ऐ अल्लाह, तेरी अज़मत के क्या कहने हैं, गनीयुन हलीम, पूरी कायनात से बेनियाज है फिर भी बर्दाश्त करता है। उसे किसी की हाजत नहीं है फिर भी बर्दाश्त करता है। अल्लाह ताला की सिफ़त हिल्म के हवाले से एक और हकीकत ये सामने आती है कि सही बुखारी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दुआ मनकूल है, जिसको दुआउल करब कहा जाता है, गम की दुआ, दुखों का मदावा, गमों का इलाज, परेशानियों के लिए, ज़ख्मों के लिए मरहम। वो दुआ बड़ी खूबसूरत है। उस दुआ में अल्लाह की सिफ़त हिल्म के साथ एक और चीज़ का इजाफा किया गया, ला इलाहा इल्लल्लाह अल अज़ीम अल हलीम, सबसे अजीम है और सबसे ज़्यादा बर्दाश्त करता है। बर्दाश्त करना सीखिए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी सिफत भी कमाल है, नुमाया सिफात में से सिफत है बर्दाश्त, सब्र, हौसला, ठहराओ। बल्कि आप अलैहि सलातु वस्सलाम ने तो हर पैगंबर की ये सिफत बताई, और इमाम कायनात अलैहि सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अस्सनतुल हसन वल इक्तिसाद वत्तु अदा जुज उम्मिन अरबाति वसित्तीन जुज अम्मिनन नुबुवा। अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अच्छा गेटअप,
बावकार लिबास और ज़ाहरी डील डोल में इंसान का अच्छा होना, बावकार होना और ठहराव का होना और मियाना रवि का होना, अल्लाह ने इसे नबूवत के हिस्सों में से एक हिस्सा बनाया हुआ है। बर्दाश्त की सिफत अल्लाह ताला को इतनी पसंद है कि कुरान मजीद में जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब बढ़ापे में अल्लाह से दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला उनकी दुआ को कबूल भी फरमाते हैं और कहते हैं मैं तुम्हें बेटा दूंगा, उस बेटे की सिफत क्या होगी? मैं कुरान की अजमत पे हैरान हो जाता हूँ कि अल्लाह ने जनाब इब्राहीम से बेटा देते हुए ये वादा किया कि मैं तुम्हें ऐसा बेटा दूंगा जो हौसले वाला होगा। बशरनाहु बिगुलामिन हलीम, हौसले वाला होगा, बर्दाश्त वाला होगा, सब्र वाला होगा, तहम्मुल वाला होगा। इब्राहीम मैं तुम्हें ऐसा बेटा दूंगा। मेरे बूढ़े बाप जो यहाँ बैठे हैं वो तो खुसूसन जानते हैं कि बढ़ापे के अंदर हौसले वाले औलाद की कितनी ज़रूरत महसूस होती है। बर्दाश्त करना एक ऐसी सिफत है कि किसी काफिर के अंदर भी पाई जाती हो तो ये सिफत अल्लाह को फिर भी अच्छी लगती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आने वाले शख्स से कहा था إن فيك لخصلتين يحبهما الله الحلم والأناء, तेरे अंदर दो खूबियाँ ऐसी हैं कि अल्लाह को उन खूबियों से बहुत प्यार है, अल्लाह उन खूबियों से मोहब्बत करता है, الحلم والأناء, बर्दाश्त और ठहराओ, जल्दीबाजी ना करना, ओदम ना मचाना, बात बात पे आपे से बाहर ना हो जाना। हज़रात बर्दाश्त करना सीखिए आज की इस मुलाकात में। आगे बढ़ते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि बर्दाश्त करना कहते किसे हैं। अरबी ज़ुबान में इसे सब्र कहा जाता है और सब्र की एक किस्म है अल-हिल्म, तहम्मुल इख्तियार करना, बर्दाश्त इख्तियार करना। सब्र का लफ्ज़ इतना जामे है और अल्लाह ताला ने इसके लिए इस कदर ज़्यादा तालीमात दी हैं कि सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन उस वक्त तक एक दूसरे से जुदा नहीं होते थे जब तक एक दूसरे को सूरा अल असर नहीं सुना लेते थे। मुलाकात करते, अलविदा होते, मुलाकात के वक़्त ये पढ़ते वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, कसम है ज़माने की यकीनन इंसान बिलाशुबा बड़े खसारे के अंदर हैं। इस खसारे से वही बचे हुए हैं इल्लल्लज़ीना आमनु, जो ईमान लाए, वअमिलुस्सालिहात नेक अमल करते रहे, वतवासौ बिलहक़ी हक की तलकीन करते रहे, वतवासौ बिस्सब्री एक दूसरे को सब्र और बर्दाश्त के बारे में नसीहत करते रहे। अफसोस इस वक्त ये है कि जिस दीन में बर्दाश्त की तालीम सबसे ज़्यादा पाई जाती है उस दीन के मानने वालों में अदम बर्दाश्त के रवैये बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। बात बात पे आपे से बाहर हो जाना, एक छोटी सी नाराज़गी पे तलाक दे देना, मामूली मामूली परेशानियों पे हौसला हार के अपने ही बेटों की गर्दन पे छुरियां चला के उनको ज़बह कर देना, वालिदैन का औलाद को घर से बाहर निकाल देना और औलाद का कभी खुद ही घर से बाहर निकल जाना, एक दूसरे के ऊपर फतवाबाजी का ऐसा माहौल कि कत्ल के बाकायदा फतवे जारी होना और एक दूसरे की गर्दन उड़ाने को बाज़ औक़ात सवाब करार दे देना, ये वो मज़ाहिर हैं जो उस मुआशरे के अंदर नज़र आ रहे हैं जिस मुआशरे को अल्लाह हौसले वाला देखना चाहता था, सब्र वाला, तहम्मुल वाला, ठहराव वाला, बर्दाश्त वाला देखना चाहता था।
ये कुछ छोटा सा लफ्ज़ नहीं है। सब्र तो एक इतनी बड़ी हकीकत है कि इमाम इब्ने क़य्यिम अल-जौज़िया रहमहुल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आधा दीन ही सब्र, बर्दाश्त, हौसले और हिम्मत के अंदर रखा हुआ है, बस इसके नाम बदल जाते हैं। अगर आपके सामने एक खूबसूरत दोशीज़ा है, वो आपको बुराई की दावत देती है और आप उस वक़्त अपने ऊपर कंट्रोल कर जाते हैं, सब्र कर जाते हैं, तो सब्र और बर्दाश्त की इस किस्म को पाक दामनी और इफ़त कहा जाता है। अगर आपके ऊपर मुसीबतों के पहाड़ टूटते हैं और आप उनको बर्दाश्त कर जाते हैं, इस किस्म को खुसूसन सब्र कहा जाता है। मैदाने जंग के अंदर आप दुश्मन के सामने नबर्द आजमा होते हैं, तलवारें लगती हैं, तीर चलते हैं, जख्म लगते हैं, खून के फवारे फूटते हैं और आप हौसले से खड़े रहते हैं, तो सब्र और बर्दाश्त की इस किस्म को शजाअत और बहादुरी और इकदाम कहा जाता है। गोया के सब्र और बर्दाश्त दीन की एक ऐसी तालीम है जो मुख्तलिफ़ ज़िंदगी के मरहलों में अल्लाह ने उसको मुख्तलिफ़ कैफियात के हिसाब से मुख्तलिफ़ नाम दिए हैं। इमाम साहब फरमाते हैं कि मुसीबत पे सब्र करना बाज़ दफ़ा आसान होता है और ख़ुशी पे सब्र करना उस पर मुश्किल हो जाता है, उससे ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। क्यों? वजह यह होती है कि जो मुसीबत है वो आपके इख्तियार में नहीं होती, वो तो तकदीर का फैसला था, आपके ऊपर आ ही गई, तो आपने सब्र कर ही लिया या करना ही पड़ा, करना ही पड़ेगा। और जो गैर मामूली खुशी मिलती है, गैर मामूली किस्म के इंसान को इख्तियार मिलता है, गैर मामूली इक्तदार मिलता है, गैर मामूली किस्म का मनसब मिलता है, गैर मामूली किस्म का माल मिलता है, गैर मामूली किस्म की दौलत मिलती है, गैर मामूली औलाद मिलती है, गैर मामूली बीवी मिलती है, गैर मामूली उसको कोई ओहदा मिल जाता है, कोई डेजिग्नेशन मिल जाता है, तो उस पर सब्र करना बाज़ दफ़ा मुसीबतों पर सब्र करने से ज्यादा मुश्किल हो जाता है। लोग उस वक्त ज्यादा आपे से बाहर हो जाते हैं, अपने इख्तियार को गलत इस्तेमाल करते हैं, अपनी खुशी का इजहार गलत तरीके से करते हैं, अपनी जवानी का इजहार गलत तरीके से करते हैं, अपनी ताकत का इजहार गलत तरीके से करते हैं। उस वक्त भी बर्दाश्त होती होनी चाहिए और उस वक्त बर्दाश्त ही होती है कि बंदा खुशी के अंदर इख्तियार में इक्तदार में भी आपे से बाहर ना हो, वो अपने आप को लिमिट्स में रखे, एक खास दायरे के अंदर रखे और अपने आप को उसूल और जाबते का पाबंद रखे। गोया बर्दाश्त में बुनियादी तीन चार चीजें होती हैं। सबसे पहली चीज है ज़ब्तुन नफ्सी, कि आपको अपने ऊपर कंट्रोल है। दूसरी चीज है तर्कुल ग़ज़बी, कि आप गुस्से में आपे से बाहर नहीं होते। तीसरी चीज है अल्लाह इंदल कुदरा, जब आपको ताकत मिलती है तो आप माफ करने वाले होते हैं। चौथी चीज है कि जब हालात ऐसे हों कि वो आपको आपे से बाहर कर रहे हों और आपके हौसले का इम्तिहान ले रहे हों, तो आप उन हालात में भी, मसाइब परेशानी और मुश्किलात में भी आपे से बाहर नहीं होते और ख़ास दायरे के अंदर ही रहते हैं। इसे और इसके मजमूए को बर्दाश्त कहते हैं। और रमज़ान का पूरा महीना इसका एक अहम मकसद बर्दाश्त की ट्रेनिंग है। दीन इस्लाम की बहुत सारी तालीमात का भी एक मकसद हमारे अंदर बर्दाश्त और हौसला पैदा करना है। खुसूसन वो मकामात में एक एक करके आपके सामने रखता जाता हूँ जहाँ बर्दाश्त की ज़रूरत होती है और हम बर्दाश्त से बाहर हो जाते हैं या हमसे हालात कंट्रोल में नहीं रहते हैं। अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की हयात तय्यिबा से महसूस होता है कि सबसे मुश्किल बर्दाश्त का मरहला वो होता है जब आपके सामने आपके नज़रियाती मुखालिफ होते हैं,
वो काफिर होते हैं, वो मुलहिद होते हैं, वो मुशरिक होते हैं, वो मुनाफिक होते हैं, वो बेईमान होते हैं। नज़रियात में इख्तिलाफ होता है, नज़रियात के अंदर हम आहंगी, ये प्यार मोहब्बत का कुर्बत का ज़रिया होती है। जब नज़रियात के अंदर इख्तिलाफ होता है तो प्यार मोहब्बत के इम्कानात कम हो जाते हैं। और अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा ऐसे लोगों को बड़े हौसले के साथ बर्दाश्त किया है। वो मुशरिक हैं परले दर्जे के, सिर्फ मुशरिक ही नहीं है, दुश्मन भी हैं। सिर्फ दुश्मन ही नहीं है, लम्हा बलम्हा हर वक्त इज़हार सानी का सोचते भी रहते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़िंदगी में कई मौके ऐसे दिए हैं कि बदला लेने का बड़ा खूब मौका आया है, वो बदला भी लेने का मौका भी आया है कि फरिश्ता सामने आन खड़ा हुआ है और यूं इशारा बस चाहिए और देखो मैं इन दो पत्थरों के दरमियान में इस ताइफ की वादी को कुचल के रख दूंगा। और दुश्मन भी वो हैं जिन्होंने शहरे अनवर पे थूकने की नापाक जसारत की है, और दुश्मन भी वो है जिसने अपने डेरे से दुनियादारी का भी ख्याल नहीं किया, बात सुनी भी नहीं और अपने उबाशों को पीछे लगा के धक्के दे के बाहर निकाल दिया है। और अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम का क्या हौसला है, क्या सब्र है, क्या हिल्म है। आप कहते हैं नहीं, ये नहीं तो इनकी नस्लों ही से कोई अल्लाह को मानने वाले पैदा हो जाएंगे। फिर अल्लाह ने वो मौका भी दिया है कि वो सामने बैठे हैं, मगलूब हैं, मफतू हैं, एक एक तलवार से एक एक बंदे की गर्दन आसानी से उतारी जा सकती है, लेकिन आप वहां भी ऐसी बर्दाश्त का मुजाहरा कर रहे हैं। ला तसरीब अलैकुमुल यौम, बदले लेना तो दूर की बात है, मैं तो बदले में एक लफ्ज बोल के तुम्हें डांटना भी पसंद नहीं करता, जाओ मैंने तुम सबको माफ कर दिया है। कितनी बड़ी सुन्नत है ये, कैसी अखलाकी सिफत है ये, कैसी अजीम सुन्नत है ये, अखलाक की कैसी मेराज है ये, हौसले की कैसी उठान है ये कि दुनिया इसके सामने बौनी सी नजर आती है, छोटे कद के नजर आते हैं। बड़े बड़े फलसफी और बड़े बड़े दुनिया के लोग इस इमाम कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने आपने नजरियाती मुखालिफीन को न सिर्फ ये कि बर्दाश्त किया, आखिरी हद तक बर्दाश्त किया है। ये नजरियाती मुखालिफ ही नहीं है, नजरियाती मुखालिफ भी है, मुंह से मीठा भी है, अंदर का कोड़ा भी है। इसके सीने के एक एक कोने के अंदर इमाम कायनात की दुश्मनी भी छपी हुई है, हसद भी छुपा हुआ है, सिर्फ छुपा ही नहीं हुआ, पूरी जिंदगी इजहार भी करता रहा है। और कमीना सिफत ऐसा है कि इसने तो हमारी माँ जी को, पैगंबर के घर वाली को भी माफ नहीं किया है, उस पर भी जुबान लंबी खींच ली है। और अल्लाह ने बरात का इजहार किया है और आज इसका जनाजा सामने पड़ा हुआ है, और अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम जनाजा पढ़ाने के लिए तैयार हो जाते हैं। जनाबे उमर कहते हैं आप इसका जनाजा पढ़ा रहे हैं जिसने फला मौके पे ऐसे किया था, आप इसका जनाजा पढ़ा रहे हैं जिसने फला मौके पे ऐसे किया था, आप इसका जनाजा पढ़ा रहे हैं जिसने फला मौके पे ऐसे किया था। और अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम इशारत फरमाते हैं अल्लाह ने तो ये कहा है कि 70 मरतबा भी तुम माफ़ी मांगो, तुम माफ़ी मांगो या ना मांगो, 70 मरतबा भी मांगो मैं माफ़ नहीं करूँगा। अगर मुझे पता चल जाए ना कि 70 से ऊपर माफ़ी मांगने से अल्लाह माफ़ कर देगा तो मैं उसके लिए भी तैयार हूँ। देखिए नज़रियाती जो मुखालिफीन होते हैं, इंसान तो वो होते हैं, क्या हमने एक माशरे में इकट्ठे नहीं रहना है, आपस में जीना कैसे है, सोशल लाइफ कैसे इख्तियार करनी है, उसके अंदर जीना कैसे मुमकिन है। अगर आपके अंदर बर्दाश्त नाम की चीज ही नहीं है और आप एक एक शख्स के पीछे हाथ धो के पड़े हुए हैं,
मसला हमारे दीन का नहीं है, मसला हमारी गलत तरबियत का है, मसला हमारी अखलाकियात का है, मसला हमारी कमज़रफी का है। यहाँ तो बर्दाश्त का ये आलम है, अखलाक का ये आलम है, हौसले का ये आलम है, हिम्मत का ये आलम है कि अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम का एक पड़ोसी यहूदी बच्चा है और यहूदी आपके सबसे बड़े मुखालिफ हैं, एक यहूदी का बेटा है, उसके साथ भी ताल्लुक ऐसा है, बीमार पड़ जाता है तो अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम हाल पूछने उसके घर चले जाते हैं, सराहने बैठ जाते हैं, कहते हैं तुम अल्लाह के सिवा किसी और को क्यों इलाह मानते हो, ला इलाहा इल्लल्लाह, क्या तुम्हें अल्लाह के सिवा कोई इलाह नज़र आता भी है। वो बच्चे अपने बाप की तरफ देखता है, बाप बेशक यहूदी है, वो भी कह बैठता है और पुकार उठता है, अते अबुल कासिम, बेटे आज कासिम के अबू की बात मान ही लें। कलमा पढ़ता है और आप फरमाते हैं अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने इसको जहन्नम से बचा लिया है। बर्दाश्त से ऐसे ऐसे मोजज़े भी होते हैं। एक यहूदी का जनाजा है, मैयत है, अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम खड़े हो जाते हैं। सही बुखारी सही मुस्लिम उठा के देखिए कैसे कैसे वाकयात मिलते हैं। सहाबा कहते हैं ये तो यहूदी का जनाजा है और आप कैसे खड़े हो गए, यहूदी का जनाजा है आप कैसे खड़े हो गए। आप फरमाते हैं अलैसत नफ्सा, यहूदी है तो क्या इंसान नहीं है, क्या इंसान नहीं है। इमाम इब्ने हजर रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि चूंकि वो घबराहट का मौका है, परेशानी का मौका है, गम का मौका है, ठीक है नज़रियाती इख्तिलाफ अपनी जगह पे, लेकिन गम के उस मौके पे इंसानी हमदर्दी के पेशे नज़र और गम की वजह से, मौत की घबराहट की वजह से, कब्र की याद की वजह से, आखरत की परेशानी की वजह से घबराहट का ऐसा माहौल है कि अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम उस यहूदी की मैयत को देख कर भी घबराहट में खड़े हो जाते हैं। पूछा जाता है यहूदी है तो जवाब देते हैं इंसान नहीं है। ज़रा अब हम अपनी सोसाइटी की तरफ भी नज़र दौड़ा लें। ये तो वो नज़रियाती मुखालिफ हैं जो गैर मुस्लिम हैं, गैर मुस्लिम हैं। शरीयत ने इनकी तीन किस्में कर दी हैं। देखिए ये एतिदाल है, हुसन है, हमारी शरीयत में बर्दाश्त के हवाले से भी जामे तालीमात हैं। बर्दाश्त का ये मतलब भी नहीं है कि उनके गैर इस्लामी त्यौहारों में हम शिरकत करें, बर्दाश्त का ये मतलब भी नहीं है कि वो अल्लाह का बेटा जिस प्रोग्राम में कह रहे हूँ उसके अंदर हम केक काटने के लिए पहुँच जाएँ और हमारे पेट के अंदर मड़ोर उठ रहे हूँ कि गोया हम भी इस शिरक के अकीदे में बिल्कुल तुम्हारे साथ खड़े हुए हैं। जब इन चीज़ों को हम नहीं समझते तो एक तबका एक इंतहा पर पहुँच जाता है और दूसरा तबका दूसरी इंतहा पर पहुँच जाता है। एक तबका इस इंतहा पर पहुँच जाता है कि मुस्लिम सोसाइटी में रहते हुए उन पर कत्ल के फतवे जारी कर देता है, दूसरा तबका इस इंतहा पर पहुँच जाता है। उसे बर्दाश्त नहीं कहते, उसे बेगैरती और बेहमीयती कहते हैं कि उसमें तौहीद की गैरत, ईमान की गैरत, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत ही खत्म हो जाती है और शिरक की मजलिस के अंदर उनके साथ शरीक हो जाता है और उनकी बातिल त्यौहारों के अंदर हिस्सेदार बन जाता है। मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, हालांकि अल्लाह के प्यारे नबी इस्लाम ने फरमाया जो किसी गैर मुस्लिम कौम से मुशाबत इख्तियार करता है फिर वो मेरा नहीं रहता, वो उनका हो जाता है। दरमियान का रवैया है, उनकी गलत रसूमात में हम शिरकत नहीं कर सकते क्योंकि हमारा दीन हमें रोकता है। उनके गलत त्यौहारों में, उनके गलत अकायद पे इल्मी अंदाज से, साइंटिफिक तरीके से, मुदल्लल तरीके से उनकी तरदीद तो की जा सकती है, लेकिन फिर उनकी अकसाम हैं। कुछ वो हैं जो इज्जतों के लुटेरे हैं, हरबी हैं, जंग कर रहे हैं, उनके साथ हमारी कोई वॉर चल रही है, जंग चल रही है, उनको हरबी काफिर कहा जाता है। उनके लिए बर्दाश्त यही है कि उम्मत मुस्लिमा में जिहाद का जज्बा हो और वो हौसले के साथ उनका मुकाबला करना जानते हों। वहाँ बर्दाश्त जिहाद है और शुजात है, बहादुरी है। कुछ वो हैं जिनके साथ हमारा कोई मुआहदा है, एग्रीमेंट है, मुआहदा हो चुका है,
ठीक है हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे हलीफ हैं, तुम हमारे हलीफ हो। जैसे मिसाल के तौर पे इस दौर में चाइना है, बेशक गैर मुस्लिम है, लेकिन हमारे मुल्क के साथ उनका एक मुआहदा है, वो दुनियादारी के लिहाज से हमारे दोस्त हैं, हम उनके दोस्त हैं, इनको मुआहद कहा जाता है। ऐसे किसी काफिर के ऊपर तलवार उठाना अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम को इतना ना पसंद है। आपने फरमाया मन कतला मुआहदा, जो किसी ऐसे काफिर का खून ले लेता है जिसका मेरी उम्मत के साथ मुआहदा चल रहा होता है, कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है, कोई ट्रीटी और कोई एग्रीमेंट चल रहा होता है, लम यरह राइहतल जन्ना, अल्लाह मेरे उस उम्मती के ऊपर जन्नत की खुशबू भी हराम कर देता। मुसलमान अपने वादे का पासदार होता है। तीसरा वो काफिर है जो हमारे मुल्क में है, उसे जिम्मी कहा जाता है। हमारी स्टेट, हमारी रियासत, हमारा कानून, हमारा आईन, हमारी सोसाइटी उसे ये अहदनामा दे चुकी है कि हमारी तरफ से तुम्हें कोई खतरा नहीं है। आज के इस दौर में पासपोर्ट देने का भी ये मतलब होता है, और आज के इस दौर में आईडी कार्ड देने का भी ये मतलब होता है कि हमारा तुम्हारा आपस में एक मुआहदा है। ठीक है, नज़रियाती इख्तिलाफ अपनी जगह पे है, लेकिन हमने एक सोसाइटी के अंदर जीना है, एक माशरे के अंदर इकट्ठे रहना है। जैसे पाकिस्तान के अंदर ईसाई रह रहे हैं, पाकिस्तान में सिख रह रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर दूसरी कम्युनिटीज़ के लोग रह रहे हैं, नॉन मुस्लिम लोग रह रहे हैं, इनकी भी जान, इनका माल, इनकी इज्जत मुसलमान के लिए काबिल एहतराम होती है। फिर आते हैं उस तबके की तरफ जहां हमारी बर्दाश्त बिल्कुल आपे से बाहर हो जाती है। वो मुसलमान जिनके और हमारे आपस में फिकही इख्तिलाफात हैं, मैं बिल्कुल क्लोज दायरे की तरफ आगे आना जा रहा हूं, वहां हमारी बर्दाश्त बिल्कुल ही आपे से बाहर नजर आ रही है। हमारा दीन एक तरफ सोसाइटी की तश्कील के लिए, मुआशरे की तामीर के लिए और पीसफुल सोसाइटी की तश्कील के लिए एक तरफ, तो दीन इस्लाम इस कदर ज़्यादा हमारे अंदर वसत ज़र्फ़ी पैदा करता है, नज़रियाती पुख्तगी भी अपनी जगह पे हो, नज़रियाती पुख्तगी भी अपनी जगह पे हो, लेकिन मुआशरे में जीना कैसे है इसका भी सलीका इंसान को आता हो, इसी को समझना ही तो दीन है, और इसके अंदर बैलेंस कायम करना यही तो इंसान की बसीरत का इम्तिहान होता है। ना इंसान मुदाहनत की तरफ चला जाए और बिल्कुल अपने नजरियात पे कंप्रोमाइज करने वाला हो जाए, और ना दूसरी इंतहा पे खड़ा हो जाए, उसे पता हो कि किस मौके के ऊपर क्या रवैया और कैसे इख्तियार करना है, क्या रिएक्शन और क्या रद्द अमल देना है, कहां पे जिहाद करना है यह भी उसे पता हो, कहां तलवार उठानी है यह भी उसे पता हो, कहां रद्द करना है यह भी उसे पता हो, कहां इंसानी हमदर्दी करनी है यह भी वो जानता हो। और हां, जहां बात ही अपने मुसलमानों की हो और उनके अंदर फिकही इख्तिलाफात हों, हम तो अपने मुसलमान छोड़ अपने फिरकों को बर्दाश्त करना तो दूर की बात है, अब तो एक फिरके के अंदर भी इतनी तकसीमें हो गई हैं कि एक फिरके और मसलक को भी तंजीमों में बांट दिया गया, तंजीमें फिर आगे मुख्तलिफ टोलियों में बट गईं, मुख्तलिफ टोलियां फिर अपने अपने एक खास दायरे के अंदर बट गईं, और इतनी बट गईं, हमने वो मंजर भी देखे। आपको याद होगा ये इज्तिमाई दुआ करवाता है, हम नहीं करवाते, हमारी इसके पीछे नमाज नहीं आती। अच्छा, तुम नमाज के बाद इज्तिमाई दुआ करवाते, तुम कौन होते दुआ करवाने वाले? वो कहता जी मैं करवाता हूं। फिर उन नमाजियों की आपस में जंग हुई और फिर बेनमाजों में मस्जिद में दाखिल होकर नमाजियों की सुलह भी करवाई। ये मंजर आपको याद होंगे ना, ये क्या है, ये कैसी तरबियत है, ये जीने के कैसे अंदाज हैं, क्या मुआशरे में ऐसे जिया जाता है? और इस तरह से एक पुरअमन मुआशरा तो दूर की बात है, एक मस्जिद के अंदर भी क्या इस अंदाज से रहा जा सकता है? इमाम इब्न कय्यिम रहिमहुल्लाह ने लंबी चौड़ी बात नहीं करता, सिर्फ दो सहाबा के आपस में जो फिकही इख्तिलाफात थे उनकी बात आपको सुना देता हूँ। इमाम इब्न कय्यिम रहिमहुल्लाह ने अपनी अजीम किताब इलामुल मुवक्किन के अंदर लिखा है
کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما ان کے صرف ایک صحابی کے دیگر صحابہ سے فقہی طور پر 100 مسائل میں اختلاف تھا۔ جہاں شعور ہوگا وہاں اختلاف ہوگا، جہاں آپ سوچیں گے وہاں اختلاف ہوگا، انسان بھیڑ بکریاں نہیں ہیں۔ جب قرآن و سنت پہ بھی بے شک اکٹھے ہو جائیں تو سمجھنے میں تو اختلاف ہوگا، فہم کے اندر تو اختلاف ہوگا۔ گزشتہ رمضان کی بات ہے، ایک شخص مجھ سے سوال پوچھتا ہے کہ جو وتر کی دعا ہے یہ رکوع سے پہلے کرنی ہے یا رکوع کے بعد کرنی ہے، ہاتھ اٹھا کے کرنی ہے یا ہاتھ اٹھائے بغیر کرنی ہے۔ اچھا آپ ایمانداری کے ساتھ بتائیں، کیا ایک ہی مکتب فکر کے اندر اس میں اختلاف رائے نہیں ہے؟ یہ کہنا آسان ہے کہ قرآن و سنت پہ سب جمع ہو جائیں، ٹھیک ہے جمع ہو بھی جائیں، تو کیا قرآن و سنت کے سمجھنے میں ایک دوسرے عالم کا ایک دوسرے سے اختلاف نہیں ہو سکتا؟ اور ہے بھی تو یہاں برداشت کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو مخالف رائے ہے اس کو کچھ ویٹج دیں، اس کا کچھ احترام بھی کریں، اس کے بارے میں بدگمانی کا شکار نہ ہوں۔ اور اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے ہم کہیں سارے ٹھیک ہیں، یہ ایک دوسری انتہا ہے۔ ہم کہیں میرے علم کے مطابق یہ مسئلہ ایسے ہے، میری یہ رائے ہے، میرا یہ فہم ہے، دوسرے عالم کی یہ رائے ہے، میں اس کا احترام کرتا ہوں لیکن مجھے اس سے اتفاق نہیں ہے۔ اتنی سی بات ہے، اتنے بڑے بڑے مسائل کے اندر اختلاف تھا، خود صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین میں، وہ قرآن و سنت پر ہی تھے اور اللہ کے پیغمبر کی زندگی میں بھی بعض دفعہ فہم مسائل کے اندر اختلاف ہو جاتا تھا۔ آپ نے ارشاد فرمایا تم میں سے کوئی شخص بنو قریظہ کے محلے کے علاوہ کہیں عصر کی نماز نہ پڑھے، صحابہ کا قافلہ روانہ ہو گیا، راستے میں عصر کا نماز وقت ہوا، وقت اب جانے لگا، ختم ہونے لگا، اب صحابہ کا آپس میں اس حدیث کو سمجھنے میں اختلاف ہو گیا۔ صحابہ کا ایک گروہ کہنے لگا کہ آپ کا مطلب تو یہ تھا کہ اتنی جلدی تم نے جانا ہے کہ عصر کا وقت تمہیں بنو قریظہ کے محلے میں ہو۔ دوسرا فریق کہنے لگا نہیں، آپ نے کہہ دیا ہے عصر کی نماز بنو قریظہ کے محلے میں ہی پڑھنی ہے، کہیں اور نہیں پڑھنی۔ عصر کی نماز کا وقت جاتا ہے تو جائے، سورج ڈوبتا ہے تو ڈوبے، جب تک ہم اس محلے میں نہیں پہنچیں گے عصر کی نماز نہیں پڑھیں گے۔ اختلاف تو ہوا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا آپس میں اس مسئلے کے اندر بھی اختلاف تھا۔ جناب عبداللہ ابن مسعود کہتے تھے جس نوجوان نے کسی بچی کے ساتھ، کسی لڑکی کے ساتھ زنا کر لیا ہے، اس بے حیائی کی وجہ سے اب آپس میں ان کا نکاح حرام ہو گیا ہے، وہ وجہ یہ بیان کرتے تھے کہ اس نے اپنی شہوت کو ناجائز طریقے سے پورا کیا ہے، اب اس کی توبہ یہی ہے کہ جہاں اس کو شیطان لے کے گیا تھا اس راستے سے واپس آئے۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ رائے رکھتے تھے کہ نہیں، ان کا نکاح ہو سکتا ہے کیونکہ انہوں نے غلط راستہ اختیار کیا تھا، وہ ان کے لیے منع تھا، اب وہ توبہ ہی تو کر رہے ہیں کہ نکاح کرنا چاہتے ہیں، جائز راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں، تو حرام کی وجہ سے حلال تو ناجائز نہیں ہوا، حلال تو ان کے لیے نکاح حلال ہے، پہلے بھی تھا اب بھی تھا۔ میں مسئلہ نہیں سمجھا رہا، اختلاف رائے میں برداشت سمجھا رہا ہوں۔ دادا کی موجودگی میں بھائی وارث ہوں گے کہ نہیں، چھوٹا سا مسئلہ تو نہیں تھا، اس میں صحابہ کا اختلاف تھا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ رائے رکھتے تھے کہ رکوع کے کرتے ہوئے ہاتھوں کو یوں جوڑ کے دونوں گھٹنوں کے درمیان رکھنا ہے، اور وہ سختی سے اس رائے کے اوپر عمل پیرا تھے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا ان کے سامنے نماز پڑھ رہا تھا، اور ان کا بیٹا جناب عبداللہ ابن مسعود کا شاگرد تھا، جب انہوں نے نماز پڑھی تو ان کے بیٹے نے رکوع میں جب گیا تو یوں اپنے ہاتھ جوڑے، جوڑ کے دو گھٹنوں کے درمیان میں کر لیے، تو انہوں نے کہا بیٹا یہ کیا کر رہے ہو؟
कहा जी अब्दुल्लाह इब्ने मसूद कहते हैं कि अल्लाह के प्यारे नबी की सुन्नत है, अल्लाह के प्यारे नबी हमें ऐसे ही हुक्म देते थे। हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बस इतने अल्फाज कहे कि अल्लाह अब्दुल्लाह इब्ने मसूद पे रहम फरमाए, पहले ऐसे हुक्म होता था, बाद में ये मनसूख हो गया, उनके इलम में नहीं है। और अपने बेटे से कहा कि बेटा आपने घुटनों पर ही हाथ रखने। बात को आगे बढ़ाते हैं तो इख्तिलाफात के अंदर भी बर्दाश्त किया जाता है। इसके बाद अगला मरहला ये आता है जब हमारे घरेलू मामलात हैं वहाँ भी बाज़ दफ़ा असल में इसी नौयत के इख्तलाफ होते हैं। एक शख्स एक मसले को एक एंगल से देख रहा होता है, दूसरा दूसरे एंगल से देख रहा होता है, एक एक जाविये से देख रहा होता है, दूसरा दूसरे जाविये से देख रहा होता है। इख्तलाफ हो जाना एक फितरी चीज़ होता है, जहाँ इकट्ठे रहते हैं वहाँ राय का इख्तलाफ हो ही जाता है। और ये इस कदर फितरी है आज की शहरी के अंदर, अगर आपकी माँ और आपका बाप आपके दस्तरखान के टेबल पे बैठ के पूछ लेते कि बेटा आज क्या पकाना है, तो अपनी अपनी राय के मुताबिक आज आपका भी इख्तिलाफ हो जाता। एक बच्चा कहता मुझे भिंडी पसंद है, दूसरा कहता मुझे गोश्त पसंद है, तीसरा कहता मुझे पराठा पसंद है, चौथा कहता मुझे फलां चीज़ पसंद है। तो क्या इसका मतलब ये होगा कि वो एक दूसरे के दुश्मन हो जाएं और उनकी आपस में कोई बर्दाश्त न रहे और वो उसी टेबल के ऊपर बैठ के आपस में लड़ाई और झगड़ा शुरू कर दें? जिस तरह से अल्लाह ने हमारी सोच को मुख्तलिफ बनाया है, शक्ल को मुख्तलिफ बनाया है, ऐसे अक़ल को मुख्तलिफ बनाया है, रंगत को मुख्तलिफ बनाया है, पसंद को मुख्तलिफ बनाया है, जिस तरह अल्लाह ने हमारी आंखों को, आवाज को, हाथों को, शनाख्त को, एक एक चीज को, दूसरे से एक एक शख्स को, दुनिया की अरबों की आबादी में से कोई शख्स भी दूसरे की तरह 100% एक जैसा नहीं होता है, बे नहीं जैसे हमारी शक्लें 100% एक जैसी नहीं होती हैं, हमारी सोचें भी 100% एक जैसी होना मुमकिन नहीं है। आप ये हजरत साहब अगर ये चाहेंगे कि मेरे घर के अंदर मुझसे कोई इख्तिलाफ राय ना करे, अब ये शौहरे नामदार अगर ये चाहेगा कि मेरी बीवी एक रबड़ के स्टैंप की तरह 100% मेरी ही तरह हो जाए, और उसकी बीवी अगर ये चाहेगी कि मेरा शौहर 100% मेरी ही तरह हो जाए, और भाई अगर चाहेगा कि मेरा भाई 100% मेरी तरह ही सोचे, तो उसका ये सोचना और उसका ये नुक्ते नज़र बजाय खुद एक बेवकूफ़ी है। फितरत ने ऐसे हमें नहीं रखा है। और इसमें कायनात का हुस्न है। अब उस इख्तिलाफ को दिल के अंदर पाल लेना, दिल के अंदर संभाल लेना, ये तो कोई हल नहीं है। उस इख्तिलाफ के बावजूद एक दूसरे के साथ रहने का सलीका सीखना, एक दूसरे की राय को समझने की कोशिश करना, उसको पॉजिटिव लेना और उसको नेगेटिव माने के अंदर ना लेना, उसमें कीड़े निकालने की बजाय सोचना कि मुमकिन है इसकी राय में कोई बेहतरी हो, इसी को तो मुशावरत का अमल कहा जाता है। और मुशावरत का अमल अल्लाह और अल्लाह के रसूल को इतना पसंद है कि जिस पैगंबर पे वही नाजल होती थी उस पैगंबर से भी अल्लाह कहता था कि अपने सहाबा से मशवरा ले लिया करें। वशाविरहुम फिल अमर फइज़ा अज़मत फतवक्कल अला अल्लाह। और जब आप भी मशवरा लेते थे तो सहाबा की राय मुख्तलिफ हो जाती थी। कोई कहता था मदीने के अंदर रह के जंग करेंगे, हिकमत का तकाजा है, और कुछ जवान कहते थे ये क्या बात हुई, औरतों की तरह मदीने में रहें, दुश्मन हमला कर ले तो आगे से दिफा कर दें, मदीने से बाहर निकल के जंग करेंगे। इख्तलाफ तो फितरी चीज है, उसको बर्दाश्त किया जाता है। इख्तिलाफ के बावजूद आपस में रहने का तरीका और सलीका सीखा जाता है और उसको पॉजिटिव लिया जाता है, इस हद तक पॉजिटिव लिया जाता है। फिर अपने रवैये के अंदर कुछ हौसला, हिम्मत और बर्दाश्त इसलिए भी जरूरी है कि जब तक आप बर्दाश्त करते रहते हैं, इससे बड़ा बर्दाश्त का सिला कोई नहीं है, अल्लाह और उसकी मदद आपके साथ होती है। इन्ना अल्लाह मा अस्साबिरीन, हमें याद तो है लेकिन उस पर अमल नहीं है। और बस दफा ये बर्दाश्त सिर्फ चंद घंटे की बात होती है, बस दफा चंद मिनट की बात होती है, और बस दफा चंद हफ्तों की बात होती है। वो चंद मिनट, वो चंद घंटे, और वो चंद हफ्ते, और वो चंद महीने जो आप बर्दाश्त कर लेते हैं, रब्बे जुल जलाल की इज्जत की कसम उठा के कहता हूं
पूरी दुनिया और पूरी ज़िंदगी में भी उसका मीठा फल खाते रहते हैं, कब्र में भी और आखिरत में भी मीठा फल खाते रहते हैं। और बस दफ़ा चंद मिनट की अदमे बर्दाश्त, चंद घंटों की अदमे बर्दाश्त पूरी जिंदगी इतनी तलख कर देती है। मैं उस शख्स को भी जानता हूं जिसकी उम्र 50-60 साल की थी, 50 की थी, उसके बाल भी सफेद थे और उसकी बेटी आके शिकवा करती है, मेरे खावन ने मेरे साथ ऐसे कर दिया, मेरे खावन ने मेरे साथ ऐसे कर दिया। उसके पास घर में पिस्टल था, वो पकड़ता है, भागता है और अपने दामाद को दुकान पे बैठे हुए को यूं गरेबान से पकड़ के खींच के रोड के ऊपर गोलियां लगा के उसकी लाश को तड़पा के रख देता है। फिर मैंने अपनी आंखों से ये मंजर भी देखे कि उसकी बेटी बेचारी बेवा हुई और उसके अपने ही नवासे यतीम हुए। वो खुद जेल में पहुंचा और अपने हकीकी बेटों से भी दूर हुआ और जेल के अंदर ही उसकी मौत भी वाक़ हुई। चंद लम्हों की अदमे बर्दाश्त इंसान को कहां से कहां ले जाती है। और मैंने उनको भी देखा है कि जो बर्दाश्त करते रहे, हौसला करते रहे और चंद सालों के बाद उनकी वही दुश्मनियाँ, उनकी वही नफ़रतें, उनकी वही गलत फहमियाँ ऐसी मोहब्बतों के अंदर बदली, ऐसी मोहब्बतों के अंदर बदली, को एक दूसरे पे जाने कुर्बान करने लगे। इसीलिए तो आपसे पूछा गया था, मेरे कुछ रिश्तेदार हैं, असिल हूँ व यकता ऊनानी, मैं उनसे जुड़ता हूँ वो मुझसे टूटते हैं, व औती हिम व यहरम ऊनानी, मैं उनको देता हूँ वो मुझे कुछ नहीं देते, व अहलुम अनहुम, मैं उनकी बड़ी बर्दाश्त करता हूँ, व यजहलूना अलैया, वो मेरी कोई गलती कभी बर्दाश्त नहीं करते हैं। आपने इरशाद फरमाया, इन्नका इज़न तुसिफ़हुमुल मल्ला, वो खुद ही फिर ज़िल्लत उठा रहे हैं और उनके मुंह में राख जा रही है। वलन यज़ाल लका मिनल्लाहि ज़हीरुन अलैहिम मा दुमता अला ज़ालिका, जब तक तू इस रवैये पे कायम रहेगा अल्लाह की तरफ से मददगार तेरे साथ रहेगा। और घर में तो अल्लाह के प्यारे नबी को भी बर्दाश्त करना पड़ा। आखिरी 5 मिनट के अंदर हम अपनी गुफ्तगू को क्लोज करते हैं, इतनी बर्दाश्त, इतना हौसला, इतना ज़र्फ कि आप तशरीफ़ फरमा हैं हमारी एक माँ जी के घर में और हमारी दूसरी माँ जी कोई स्पेशल डिश बना के भेज देती हैं। जब उस माँ जी को पता चलता है घर मेरा है, बारी मेरी है, बैठे मेरे पास हैं और इसकी ये जुरत कि मेरे घर में ये स्पेशल डिश बना के भेज रही है, ऐसा गुस्सा आता है कि वो जो प्याला लेके आया था ना खादिम, यूँ उसके ऊपर हाथ मारती हैं, वो नीचे करता है और प्याला टुकड़े टुकड़े हो जाता है। सही बुखारी है। अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने हाथों से प्याले के टुकड़े इकट्ठे करते हैं। सहाबा से कहते हैं, तुम्हारी माँ को गुस्सा आ गया, तुम्हारी माँ को गुस्सा आ गया। अपने हाथों से प्याले के टुकड़े इकट्ठे करके समेटते हैं और समेट के माँ जी से कहते हैं कि तुम अब नया प्याला इसकी जगह लाओ, नया प्याला उस घर में सही सलामत भेज देते हैं। बस इतनी ही बात कहते हैं, तुम्हारी माँ को गुस्सा आ गया। इमाम कायनात हैं अलैहि सलावातु व तस्लीमात, अल्लाह उन पे करोड़ों और बे इंतहा रहमतें नाजल फरमाए। ये बर्दाश्त कैसे आएगी? सबसे पहली बात आप इरादा तो करें कि बर्दाश्त करना है। आपने इरशाद फरमाया कि बर्दाश्त करने से आएगी। अलहिल्मु बित्तहल्लुम, बर्दाश्त तब आएगी जब आप तकल्लुफ करके अपने ऊपर ज़बरदस्ती करके चीज़ों को बर्दाश्त करना शुरू कर देंगे। छोटी छोटी चीज़ें बर्दाश्त करें, पहले आप आपे से बाहर हो जाते हैं सिर्फ इस बात के ऊपर कि यूं आज नमक मिर्च तेज़ क्यों है,
तो एक दिन उसको बर्दाश्त कर लें, अगले दिन भी बर्दाश्त कर लें, आप आपे से बाहर हो जाते हैं एक छोटी सी चीज के ऊपर कि ये मेरी मर्जी के खिलाफ क्यों है, उसको भी बर्दाश्त कर लें। छोटी छोटी चीजों को जब आप बर्दाश्त करना शुरू करेंगे, आहिस्ता आहिस्ता फिर आपको बर्दाश्त करना आएगी। बिल्कुल ऐसे ही पहले दिन जब मैंने गाड़ी ड्राइव की ना, तो मेरा वो सिखाने वाला भी बेचारा मेरी तरह अनाड़ी था, तो मैंने ब्रेक पे पाँव रखना था और रेस पे पाँव रख दिया और गाड़ी सीधी नाले में गिर गई। तो उसका क्या मतलब था, मैं हौसला हार जाता। मैंने कहा नहीं, सीखना है। तो फिर ट्रेनिंग लेते रहे, कोशिश करते रहे, करते रहे, करते रहे, हत्ता के ऑटोमेटिकली हमारे हाथ वहीं लगने लगे जहां लगने चाहिए। जब रेस लगानी थी तो रेस पे पांव खुद ही पहुंचने लगे, जब ब्रेक लगानी थी तो ब्रेक पे पांव खुद ही पहुंचने लगे। जिस तरह हम इन चीज़ों को सीखते हैं, रवैये भी ज़िंदगी में ऐसे ही आते हैं, उनको बार बार अपनाना पड़ता है, प्रैक्टिस करनी पड़ती है, तभी आते हैं। हमने ये समझा कि बस कोई वजीफा बता दें कि सब कुछ ठीक हो जाए, पहले प्रैक्टिस करें, फिर साथ वजीफा भी पढ़ लें, फिर अल्लाह से दुआ भी कर लें, अल्लाह मुझे हौसला दे, मुझे हिम्मत दे, मुझे बर्दाश्त दे, मेरे अंदर वसत ज़र्फ़ी पैदा कर, ए अल्लाह मुझे अच्छा अखलाक दे, दुआ भी करें साथ प्रैक्टिस भी करें। ये नहीं है कि बर्दाश्त तो एक चीज़ को नहीं करना और सिर्फ दुआ पे गुजारा करना है, तो ऐसे तो बर्दाश्त नहीं आएगी, ये तो दुआ के साथ भी मजाक है। बर्दाश्त बर्दाश्त करने से आएगी, शुरू कर। दूसरा तरीका यह है, अगर आप बर्दाश्त सीखना चाहते हैं तो आप उसके लिए अपनी सोच को पॉजिटिव रख लें। इमाम जाफर रहिमहुल्लाह के इस कौल पे अमल करें, इल्तमिस ली अखीका सबईना उज़्रा, अगर किसी से गलती हुई है तो आप 70 वजूहात खुद ही अपने जहन में उसकी ढूंढ लें, मुमकिन है ये वजह, मुमकिन है ये वजह, मुमकिन है ये वजह, मुमकिन है ये वजह, 70 वजूहात की फहरिस्त आपने बना ली है, फिर भी कोई वजह समझ में नहीं आती कि उसने ऐसे की क्यों किया। तो इमाम जाफर फरमाते हैं, आप फिर कहें ला अल्ला लहू उज़रन ला आरिफ़ु, मुमकिन है कोई ऐसी वजह हो मैं जानता नहीं हूं। अच्छी सोच रखें, चीजों को पॉजिटिव लें। तीसरी और आखिरी बात इस हवाले से यह है कि अदम बर्दाश्त उस वक्त भी इंसान के अंदर पैदा हो जाती है जब वो सिर्फ गलती पे इतना फोकस करता है कि उस एक गलती से जिंदगी की 30 साल की कुर्बानियों पे पानी फेर देता है। वो 20 साल की थी जब मेरे घर में आई और 40 साल उसने घर में गुजारे। अब 60 साल की उम्र में तलाक का कोई मतलब बनता है और 70 साल की उम्र में सेपरेशन की कोई आप रीजन या वजह आप पेश कर सकते हैं? सिर्फ एक वजह कि एक तो गलतियों के ऊपर हमने उनको इतना बड़ा कर दिया, इतना बड़ा बना के पेश कर दिया और शैतान ने उसकी एक दो गलतियों को हमारे जहनों पे इतना सवार कर दिया। शौहर के दिमाग में बीवी की गलतियां, बीवी की सोचों में शौहर की एक दो गलतियां इतनी बड़ी करके पेश कर दी कि वो एक गलती तो याद रही और 99 जो खूबियां थीं वह हम भूल गए। अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने इसीलिए इरशाद फरमाया, कोई मोमिन किसी मोमिन औरत से बोझ न रखे, अगर उसके अंदर एक चीज़ ऐसी है जो उसको पसंद नहीं है तो ऐसी भी होंगी जो उसको पसंद है। हातिब बिन अबी बलता रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जंगी राज फाश कर दिया, बड़ा जुर्म समझा जाता है। सहाबी कहने लगे इजाज़त दें इसकी गर्दन उड़ा दें, आपने फरमाया इन्नहु कद शहीदा बदरा, तुम जानते नहीं हो ये तो बदरी सहाबी है, ये तो बदरी सहाबी है। हमारी अदम बर्दाश्त तो इतनी ख़त्म हो चुकी है, इतनी बढ़ चुकी है अदम बर्दाश्त कि हम तो अल्लाह हमें माफ़ फरमाए और हमारे अखलाक पे रहम फरमाए, हम तो जन्नतुल बकी में लेटे हुए सहाबा की कब्रें उखेड़ उखेड़ के उनके अंदर से भी कीड़े निकाल रहे हैं, कीड़े निकाल, और रमज़ान के अंदर भी। और वो जिन्होंने अपने जिस्मों को उहद के मैदान में लुटा दिया था और 70-80 जख्म खा ले थे, हम तो उनको भी कब्रों के अंदर से निकाल निकाल के उनके ऊपर मुकदमे दायर कर रहे हैं। ये तहकीक नहीं है, बदअखलाकी है और बद तहजीबी है और बदतमीजी भी है। आइए अल्लाह ताला से दुआगो हैं,
बहुत सारी बातें रह गईं, कुछ हमने कह ली, बस अल्लाह ताला हमें इस मौजू पे अमल की तौफीक नसीब फरमा दे। अल्लाह से दुआ करना, इससे भी बर्दाश्त पैदा होती है, और गुस्से पे कंट्रोल का तरीका सीखना, खड़े हैं तो बैठ जाएं, बैठे हैं तो लेट जाएं, पानी पी लें, कोई अपनी सोच को इधर उधर डाइवर्ट करें, इन चीज़ों से भी इंसान के अंदर बर्दाश्त पैदा होती है। अल्लाह से दुआ है कि इस मौजू पे मुझे और आपको अमल प्यारा होने की तौफीक नसीब फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।